नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल खुशी हेल्थ केयर पर। हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के आयुर्वेदिक दवाइयों के बारे में अपने इस नए वीडियो में। आप सभी इनमें से कोई भी एक आयुर्वेदिक मेडिसिन ले सकते हैं। आयुर्वेदिक कफ सिरप 5 साल से ऊपर के बच्चों और बड़ों के लिए है। 5 साल से 8 साल तक के बच्चों को 5-5 ml दिन में 3 बार और बड़ों को 10-10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। आयुर्वेदिक कफ सिरप का नेम आगे वीडियो में बताया गया है। आयुर्वेदिक काढ़ा के बारे में बता रहा हूँ। एक जो सांदा के नाम से आता है और एक हनीटस हॉट सिप के नाम से आता है। इसको गर्म पानी में डाल के उबाल कर और छान कर पिए। आयुर्वेदिक चटनी 5 साल से ऊपर के बच्चों और बड़ों के लिए है। ये 5 साल से 8 साल तक के बच्चों को एक एक चम्मच सुबह शाम दें और बड़ों को 2-2 चम्मच दिन में 3 बार दें। इसके नाम आगे बताए गए हैं।